अरे वो देखो बेवड़ा पगला गया है। हाँ देखो इस बेवड़े को कार मिल गई है। अरे डेडपुल में तो मैं बेवड़ा समझी तुम तो सबसे बेस्ट हो। धोखेबाज सुपर गर्ल, अब हम दिखाते हैं सबसे बेस्ट कौन है। हाँ दिखाओ तुम में सबसे बेस्ट कौन है। हाँ तुम देखना अब हम में से कौन बेस्ट है। इन दोनों को तो पता नहीं लेकिन मैं बेस्ट हूँ। मुझे तो टोयोटा सुप्रा मिल गई है, मैं दिखाता हूँ उनमें से कौन बेस्ट है। डेडपुल तो चूतिया है, तुम ही मेरे लिए बेस्ट हो। देखो सुपर गर्ल, मुझे रोल्स रॉयस फैंटम कार मिल गई है। ये तो अमीरों वाली कार है, तुम तो अमीर हो गए, मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगी। ये तो गरीब था, ये गरीब ही रहेगा। मैं दिखाता हूँ कौन अमीर है। अब देख सुपर गर्ल कौन अमीर है। तुम्हारे लिए सुपर गर्ल